going to discuss with this administrative law. Right? If you see in our syllabus, we are having this administrative law in our second unit that is dealing with constitutional and administrative law. Right? If you see administrative law, there you find that you are having three main points that are provided in your syllabus. It's dealing with the nature, scope, and importance of administrative law. Right? Secondly, if you see, it is saying that we are to read principles of natural justice, right? And third one is the judicial review of administrative action. This all we are to deal in what? This will be dealt by us in administrative law. So today we are going to discuss this nature, scope, and definition about this administrative law. So if you see administrative law, first question that comes to our mind is what is this administrative law or how it evolves? सबसे पहला तो क्वेश्चन ही यही है हमारे पास. क्या क्वेश्चन है कि एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ आपके पास है, पर ये एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ कैसे आया, राइट? कैसे आया और क्या किस चीज के साथ डील कर रहा है. सबसे पहले हम यही क्वेश्चन करने वाले हैं. इफ यू सी वी आर गोइंग टू डिस्कस थ्री थिंग्स. फर्स्ट ऑफ ऑल इसका हम इवोल्यूशन डिस्कस करेंगे, ये इवॉल्व कैसे हुआ, राइट? सेकेंड ये अप्लाई किस पे होता है, राइट? एंड थर्ड वन इज जो ये इवोल्यूशन है इसका अप्लाई है, इसके बाद इसकी नीड क्या पड़ी हमें, व्हाट वाज द नीड ऑफ दिस एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ, व्हाई वी फेल्ट दैट देयर शुड बी एन एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ, राइट? तो सबसे पहला क्वेश्चन तो ये है कि इवोल्यूशन कैसे हुआ एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ का. इफ यू सी administrative law is a very new branch of public law. This is a public law, right? So it is a very new branch of public law. सबसे नई ब्रांच है, सबसे recent branch है administrative law. पहले तो कॉन्स्टिट्यूशन एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ को पार्ट माना जाता था कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ का, बट फिर अब तो फिर भी कहीं ना कहीं सेपरेट है. नाउ एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ इन इटसेल्फ इज डिफरेंट ब्रांच, एक अलग पर्टिकुलर इसका सब्जेक्ट है जो पढ़ने लग गए, राइट? बट ये इसका इवोल्यूशन कैसे हुआ, क्या क्यों लेके आए हम इसको. इफ यू सी अर्लियर व्हाट यूज्ड टू हैपन, इफ यू सी फर्स्ट वन, इफ यू सी देयर वाज police state that we had in administrative law. There was what? There was a police state that was existing. पहले आपके पास एक पुलिस स्टेट होता था. पुलिस स्टेट का मतलब क्या है, आपका जो स्टेट है वो क्या कर रहा है, आपका स्टेट लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन कर रहा है, राइट? आपका जो स्टेट है वो जस्टिस एडमिनिस्टर कर रहा है, जस्टिस एडमिनिस्टर कर रहा है. आपका स्टेट आपको डिफेंस प्रोवाइड कर रहा है, टैक्सेस कलेक्ट कर रहा है. दिस इज व्हाट, दिस इज पुलिस स्टेट. पुलिस स्टेट का क्या मतलब हुआ कि स्टेट के फंक्शंस जो है दे आर वेरी लिमिटेड. फंक्शंस ऑफ द स्टेट आर वेरी लिमिटेड. इट मीन्स स्टेट का सिर्फ इतना काम है. क्या काम है स्टेट का कि लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना है, डिफेंस करना है, जस्टिस करना है और जो है टैक्सेस कलेक्ट करना. सिर्फ दीज वर द फंक्शंस ऑफ पुलिस स्टेट. पुलिस स्टेट था और साथ में आपका क्या था, देयर वाज अ पॉलिसी दैट वाज बीइंग फॉलोड, दैट वाज लेसेस फेयर पॉलिसी. लेसेस फेयर पॉलिसी. What it means, laissez-faire policy means that the government will not have any interference or will have a very less interference in what, in market forces. अगर आप कोई business run कर रहे हैं, if you're doing any business, that will not be interfered by government. Government उसमें आपको interfere नहीं करेगी आके. This is what we call laissez-faire policy. ठीक है? Market forces will be regulating all those things. Clear? तो ये आपके पास स्टेट था. स्टेट के काम लिमिटेड थे, बट जैसे ही आप देखते हो ब्रिटिशर्स आते हैं, ब्रिटिशर्स भी आकर के यहाँ पे बहुत
एक्ट पास करते हैं, राइट। आफ्टर इंडिपेंडेंस अगर आप देखते हो, इंडिपेंडेंस के बाद आपके पास हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है वो क्या प्रोवाइड करता है? हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया प्रोवाइड्स यू वन थिंग, दैट preamble says that there should be a sovereign, socialist, secular, democratic and republic country. This is what we want. तो हम क्या चाहते हैं? सोशलिस्ट, राइट। एंड हमारा सोशलिज्म कैसा है? सोशलिज्म मीन्स इट इंक्लूड्स अ वेलफेयर स्टेट। अब वेलफेयर स्टेट का क्या मतलब है? पहले हमारा पुलिस स्टेट था। पुलिस स्टेट का मतलब समझ में आया कि लिमिटेड काम है स्टेट के, स्टेट को ये काम करने हैं और उसके अलावा कुछ नहीं करना है। क्वेश्चन कम्स टू वेलफेयर स्टेट। अब ये वेलफेयर स्टेट क्या हो गया? यहाँ पे जो भी थे, जितने भी वर्कर्स थे, इंडिविजुअल्स थे, उनकी लाइव्स में, उनकी वर्किंग लाइव्स में गवर्नमेंट वाज नॉट इंटरफेयर। बेशक लेबर वाज बीइंग एक्सप्लॉइटेड बाय द bourgeois, the proletariat, they were being exploited by who? By bourgeois class, right? But that will be taken as what? State कहता है हमें उससे कोई मतलब नहीं है, हमें क्या करना है? हमें टैक्सेस कलेक्ट करने से मतलब है, आप अपना काम अपने आप देखिए। बट वेलफेयर स्टेट का क्या मतलब है? वेलफेयर स्टेट, इफ यू सी, आपका कॉन्स्टिट्यूशन इज प्रोवाइडिंग यू BPSTs, right? Your constitution provides you fundamental rights. Your constitution is providing you in preamble that there should be justice, liberty, equality and fraternity. Liberty, equality and fraternity. These all things are provided to you in your preamble. ये क्या कह रहा है? ये इनडायरेक्टली एक ही बात कह रहा है। क्या कह रहा है? कि स्टेट को काम है, स्टेट का फंक्शन है। स्टेट का क्या फंक्शन है? फंडामेंटल राइट्स प्रोटेक्ट करना ऑफ इंडिविजुअल। यहाँ कह रहा था मुझे कोई लेना देना नहीं इंडिविजुअल से। वेलफेयर स्टेट कहता है कि स्टेट का काम है चेक करना कि जो वेलफेयर है ऑफ द इंडिविजुअल्स दैट इज बीइंग प्रोटेक्टेड, उसका फंडामेंटल राइट्स है वो प्रोटेक्ट हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं। उन स्टेट को डायरेक्शंस दी गई है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में स्टेट को डायरेक्शंस दी गई है कि स्टेट के फंक्शन है, ये जो प्रिंसिपल्स है उनको इंप्लीमेंट करे। फॉर एग्जांपल, यू डू हैव योर आर्टिकल 39। आर्टिकल 39 व्हाट इट इज प्रोवाइडिंग? यू सी योर आर्टिकल 39, इट इज प्रोवाइडिंग यू that there should not be any concentration of wealth, there should be equal distribution of wealth, equal distribution of resources, there should be equal pay for equal work. ये किसका काम है? स्टेट का काम है कि स्टेट को ये सब चीजें मेंटेन करनी है। एनवायरमेंट प्रोटेक्शन, स्टेट का काम है एनवायरमेंट प्रोटेक्ट करना। मैटरनिटी रिलीफ, मैटरनिटी बेनिफिट प्रोवाइड करना, काउ स्लॉटर बैन करना, राइट, ड्रग्स बैन करना, these all are the functions। मतलब स्टेट के पास अब बहुत सारे फंक्शंस आ गए, राइट। जब इतने सारे फंक्शन, जस्टिस, लिबर्टी, इक्वलिटी, फ्रेटर्निटी, ये सब चीजें मेंटेन करनी है, जब इतने सारे फंक्शंस आए तो अब सबसे मेन बात क्या रहेगी? क्वेश्चन यही रहेगा कि इसको करे कैसे स्टेट कैसे करेगा उसको? स्टेट ने कहा हम कैसे करेंगे? हम लॉ बनाएंगे, हम एक्ट लेके आएंगे। स्टेट ने क्या किया? एक्ट्स लेके आए। इफ यू सी, देयर वर मेनी एक्ट्स दैट वर पास्ड, दैट आर पास्ड। फॉर एग्जांपल, क्या है? डेवलपमेंट एंड रेगुलेशन एक्ट, यू डू हैव इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट एंड रेगुलेशन एक्ट, राइट। You do have another one, maternity benefit act, maternity benefit act or maternity relief act, let me say, right? You are having these acts. There are many acts. Child protection act, right? There is indecent of women, indecent representation of women act. So there are many acts that have been passed. Air Prevention Control Act, Prevention of and Pollution Control of Pollution Act, Water Prevention and Control of Pollution Act. Means there are many acts that have been passed. Now the question is, who is going
who is going to implement all these things. बना दिए, स्टेट ने एक्ट बना दिए, स्टेट ने कह दिया कि हमारा क्या काम था, हमारा काम था मैटरनिटी रिलीफ प्रोवाइड करना, हमने एक्ट बना दिया मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट। क्वेश्चन इज इसको अप्लाई भी तो करना है, इसको इम्प्लीमेंट भी तो करना है। अब वेलफेयर स्टेट आया तो फंक्शंस इंक्रीज हुए, और फंक्शंस इंक्रीज हुए तो एक्ट्स आए तो इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए इम्प्लीमेंटेशन जो है दैट विल बी डन बाय हू, दिस इम्प्लीमेंटेशन विल बी डन बाय administrative bodies, or simple if you see I would say they will be done by body, किसी ना किसी को तो they will appoint, they are going to appoint someone for implementing all these things। अब ये क्या होगा, वो क्या करेंगे, उन्होंने क्या किया, मिनिस्ट्रीज, you do have ministries of different kinds of ministries, right? If you see Ministry of Agriculture, Ministry of Women and Child Development, Child and Women Development, right? You do have Ministry of Defense, Ministry of Finance, Ministry of Textile. So there are many ministries that are dealing with different spheres. अब इन ministries में you do have departments. There are different departments, right? इन departments में क्या है, इन departments में कौन काम कर रहा है? There are authorities that you do have, authorities, boards, tribunals, right? तो आपको क्या, ये इतना सब कुछ आ गया, these all bodies they needed to be regulated। अब इन बॉडीज का भी तो कुछ करना पड़ेगा, ये सारे के सारी बॉडीज, दीज आर व्हाट, दीज आर एडमिनिस्ट्रेटर का तो काम कर रही है, क्या करना है इन्हें, एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी, इनका काम इम्प्लीमेंट करने का, करना है, इसके लिए इतने सारे बॉडीज बनाए गए, these all are what, these all are administrative bodies, और इन्हीं के साथ डील करता है क्या, आपका एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ, राइट, administrative law, clear? So now if you see, आपको पता चला कि हाँ क्यों हमें एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ क्यों आया, किस लिए आया, क्यों इतना डेवलप हो गया, पहले क्यों नहीं था, क्योंकि स्टेट के फंक्शंस ही इतने लिमिटेड थे। अगर आज आप बात करो जो स्टेट के फंक्शंस है वो लिमिटेड नहीं है, बहुत सारी क्या हो गया है, एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडीज आ गई। अब जो एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडीज है उनको रेगुलेट कैसे किया जाएगा, एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ के थ्रू रेगुलेट किया जाएगा। सो दिस वाज व्हाट, दिस इज इवोल्यूशन पार्ट, राइट। नाउ सेकंड क्वेश्चन दैट मैंने क्या कहा कि अब हमें ये पढ़ना है, इवोल्यूशन हो गया है, राइट, बट ये अप्लाई किसको, एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ है आपका, आपको पता चला दीज आर द बॉडीज जिनके लिए एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ आया, अप्लाई किससे करो क्या, you do have 3 organs of government that are provided to you in constitution। first one if you see, you do have this legislative one, ठीक है, एक आपका क्या होता है, लेजिस्लेटिव ऑर्गन होता है, दूसरा क्या होता है, एग्जीक्यूटिव होता है, और तीसरा क्या होता है, जुडिशरी, राइट। so these are the 3 organs that you have। लेजिस्लेटिव का काम क्या होता है, इंटरप्रेट करना, क्या होता है, इट इज मेकिंग लॉज, ये क्या करेगी, ये लॉज को बनाएगी, ये काम है किसका, लेजिस्लेटिव का। जुडिशरी का क्या काम है, वो उसको इम्प्लीमेंट नहीं, वो उसको क्या करेगी, वो उसको क्या करेगी, इट विल इंटरप्रेट। एक ने क्या किया लेजिस्लेटिव, मैं बता रही हूँ कि किस एडमिनिस्ट्रेटिव को अप्लाई किसको होगा, मैंने कहा लेजिस्लेटिव जो है इट इज डीलिंग विद व्हाट, इट इज डीलिंग विद लॉ बनाना। जुडिशरी का क्या काम है, उसको इंटरप्रेट करने का काम।
नाउ इफ यू टॉक अबाउट दिस एग्जीक्यूटिव क्या करता है, इसको इम्प्लीमेंट करता है। दिस इज वेरी सिंपल। क्या करता है, इम्प्लीमेंट करना। तो इसका काम है इम्प्लीमेंट करना। इसी के लिए एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ है, इसी के लिए एग्जीक्यूटिव एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी जिसे हम कहते हैं के लिए क्या है आपके पास, यू डू हैव दिस एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ। अब जैसे एग्जीक्यूटिव में आप बात, आपके पास एग्जीक्यूटिव है, एग्जीक्यूटिव में इफ यू सी हु इज द हेड इन इंडिया, दैट इज अ प्रेसिडेंट। बाद आपका आता है वाइस प्रेसिडेंट, उसके बाद आपका आता है मिनिस्टर्स, मिनिस्टर्स में प्राइम मिनिस्टर एंड अदर मिनिस्टर्स, राइट। एंड देन यू हैव दीज डिपार्टमेंट्स, राइट। दिस इज व्हाट वी कॉल एज, इन्हें हम क्या कहते हैं, ये हम एग्जीक्यूटिव के, ठीक है। अभी जैसे यू डू हैव दिस यूजीसी एक्ट, एक यूजीसी एक्ट पास किया, किसने पास किया, एक्ट इज पास बाय लेजिस्लेशन, लेजिस्लेशन ने एक्ट पास किया यूजीसी। अब यूजीसी एक्ट के अंडर एक कमीशन बनाया, दैट इज यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, जो आपके एग्जाम्स कंडक्ट कर रहा है, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन बनाया गया। दिस इज व्हाट, दिस इज एन अथॉरिटी, दिस इज अ कमीशन। ये क्या है, कमीशन है, ये एग्जीक्यूटिव बॉडी है कि हमने तो लॉ बना दिया, अब इसको इम्प्लीमेंट कौन करेगा, इम्प्लीमेंट करेगा, राइट। और ये किस मिनिस्ट्री के अंडर आता है, मिनिस्ट्री ऑफ, राइट, एजुकेशन। तो ये क्या है, आप क्या देख रहे हो कि एग्जीक्यूटिव का काम है इम्प्लीमेंट करना। तो हर एक्ट, हर लेजिस्लेशन, establishing a committee, establishing a commission, authority, board, they are establishing them for what, for implementing the, that they are making, right। तो जैसे आपने, अब फॉर एग्जाम्पल, अनदर एग्जाम्पल दैट यू कैन टेक, आपके पास क्या है, कंपटीशन एक्ट है, राइट। उस कंपटीशन एक्ट में क्या कह दिया, कंपटीशन एक्ट, there will be a commission, that will be competition commission of India, that will be dealing with the cases of competition, that will be regulating, function perform करेगा regulating the competition in India। सारे काम कौन करेगा, CCI करेगा, हो, इंक्विजिटोरियल हो, एडमिनिस्ट्रेटिव हो, all functions they will be performed by CCI। इसकी मिनिस्ट्री कौन सी है, दिस इज व्हाट, दिस इज इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी, एडमिनिस्ट्रेटिव एजेंसी। और इसकी मिनिस्ट्री कौन सी है, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स, राइट। तो मतलब क्या हो रहा है, मतलब ये है कि हर एक्ट को इम्प्लीमेंट करने के लिए यू नीड एग्जीक्यूटिव। अब इनको कौन रेगुलेट करेगा, इसी के लिए, इन्हीं के लिए यूजीसी, सीसीआई, इन्हीं के लिए। There is this protection of child rights act, National Commission for Child Protection, right? This is the commission that has been established under an act for protecting the children, right? So simple, these are all administrative bodies and they are regulated by administrative law. Now हमने देखा this was that किस पे apply, executive will be apply होता है। Now the next question comes, हमें इसकी जरूरत क्या पड़ेगी। हाँ ठीक है, आपके पास 3 ऑर्गन्स है, यू डू हैव 3 ऑर्गन, राइट। हर किसी का अपना अपना काम है, हर किसी का, all of them they are having their own tasks, right, perform their task। तो हमें एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ की जरूरत क्या। अभी आप क्या करो, you are having 3 organs, this is the legislature, this is legislature, then there is this executive, there is this judiciary, right। अब क्या हुआ, लेजिस्लेचर का काम क्या है, लॉ बना, एग्जीक्यूटिव का काम क्या है, इम्प्लीमेंट, राइट। का क्या काम, इंटरप्रेट करना, डिस्प्यूट रिजॉल्व, ज्यादा काम। लेजिस्लेचर को लगा कि दैट लेजिस्लेचर इज वर्ब,
लेजिस्लेचर इज हैविंग अ लॉट ऑफ टास्क्स टू डू, लेजिस्लेचर को काम करना होता है, राइट। कभी कभी लेजिस्लेचर को लगता है कि लेजिस्लेचर इज नॉट दैट मच स्किल्ड टू फॉर्मुलेट लॉज ऑन दोस टॉपिक्स, ठीक है। कभी कभी उनके पास एक्सपर्टीज नहीं होता, उन्हें लगता है कि ये मुझे एग्जीक्यूटिव को देना चाहिए, या फिर लगता है कि मैं इतना काम नहीं कर सकता हूँ। तो इसने क्या किया, लेजिस्लेचर ने धीरे धीरे व्हाट इट डज और व्हाट इट स्टार्टेड डूइंग, इट स्टार्टेड डेलीगेटिंग। इसने क्या किया, डेलीगेट करना शुरू किया। क्या डेलीगेट किया इसने, डेलीगेटिंग द रूल मेकिंग पावर, ठीक है, रूल मेकिंग पावर। एग्जीक्यूटिव का पहले से काम, एग्जीक्यूटिव का क्या काम है, एग्जीक्यूटिव का काम है इम्प्लीमेंट कर रहा था। लेजिस्लेचर ने कहा मेरे पास बहुत सारा टास्क है, मेरे को बहुत काम होते हैं, तो लेजिस्लेचर ने क्या किया, अपनी रूल मेकिंग पावर थोड़ी थोड़ी करके डेलीगेट करनी शुरू की टू हूम, टू द एग्जीक्यूटिव, राइट। इधर जुडिशरी था, जुडिशरी भी पहले से ओवरबर्डन था विद केसेस, बहुत सारे केसेस आए, क्योंकि जब इतने सारे एक्ट आएंगे तो कहीं ना कहीं उनके केसेस भी बहुत ज्यादा बनेंगे, तो जुडिशरी भी बहुत ज्यादा, स्टेट का इतना फंक्शन हो चुका है, इतना तो उसको बनाना पड़ रहा है एक्ट, इतने ही केसेस रिजॉल्व करने पड़ रहे। तो जुडिशरी ने क्या किया, जुडिशरी ने भी कुछ अपना जुडिशियल फंक्शन जो है वो किसको दे दिया, जुडिशियल फंक्शन किसको दे दिया, एग्जीक्यूटिव को दे दिया, राइट। अब जहां जुडिशरी को ये लगता है कि these matters they are dealing with some expertise, right, we need expert to solve these matters, for example company law, right, company law, all these matters they can be dealt with one who is having a special knowledge about that, ठीक है। तो जुडिशरी को ये लगा कि जहां एक्सपर्ट्स की जरूरत है, जिन चीजों को डिसाइड करने के लिए वी नीड एक्सपर्ट्स, तो फॉर दैट व्हाट वी विल डू, हमने क्या किया, बिकॉज ऑफ एग्जीक्यूटिव का काम, एग्जीक्यूटिव में एक्सपर्ट बैठे हैं इम्प्लीमेंट करने वाले, राइट। तो एग्जीक्यूटिव ने क्या किया, जुडिशरी ने क्या किया, एग्जीक्यूटिव को अपना जुडिशियल फंक्शन दे दिया। अब जुडिशियल फंक्शन दे दिया, तो इसी जुडिशियल फंक्शन के अंडर यू हैव दीज एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल, एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल, राइट, क्लियर। तो आपकी एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल बन गई। जब आपकी एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल, इधर आपके पास क्या आ गई, रूल मेकिंग पावर आ गई। आप ये बताइए, एग्जीक्यूटिव के पास रूल मेकिंग पावर भी आ गई, एग्जीक्यूटिव के पास एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल यानी कि जुडिशियल फंक्शन भी आ गया, तो आप बताइए इसके पास लेजिस्लेटिव पावर भी है, जुडिशियल पावर भी है, और खुद की तो पावर है ही। एंड वी नो एक्टन जो था उसमें क्या कहा था, that power corrupts and absolute power corrupts absolutely, right। इतनी पावर एक विंग को दे दी जाए तो there are chances of misusing है कि वो मिसयूज हो सके। इसीलिए हमने क्या कहा कि हमें क्या चाहिए, हमें एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ चाहिए, हमें क्या चाहिए, एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ चाहिए। अब ये एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ क्या करेगा, एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ इस एग्जीक्यूटिव को रेगुलेट करेगा, इस एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी को रेगुलेट करेगा कि आपको पावर्स तो इतनी मिल गई है, बट इट डज नॉट मीन कि आप आर्बिट्रेरीली एक्सरसाइज करोगे, आपको भी रेगुलेट किया जाएगा, एंड दैट विल बी रेगुलेटेड बाय एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ। तो एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ क्यों आया, वो हैज टू स्टॉप द एग्जीक्यूटिव फ्रॉम मिसयूजिंग इट्स पावर, ठीक है, ऐसा ना हो कि ये डिक्टेटर बन जाए, राइट, क्लियर। तो मिसयूजिंग इट्स पावर, अपनी पावर का मिसयूज ना करे या एब्यूज ना करे, इस चीज के लिए एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ आया। सेकेंड, ये किस लिए आया, टू प्रोटेक्ट द राइट्स प्रोटेक्ट करने के लिए आया ऑफ द इंडिविजुअल। अगर किसी इंडिविजुअल को सफर होता है एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी की वजह से, अगर क्या होता है, अगर एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी की वजह से उसका कोई राइट इन्फ्रिंज होता है, तो वो क्या कर सकता है, वो कहाँ जाएगा, एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ। एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ उसको राइट देता है
कि आप क्या क्या कर सकते हो, हम वो पढ़ेंगे एडमिनिस्ट्रेटिव। तो आपको ये पता चला कि एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ की अगर आप बात करो तो एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ कैसे आया, क्योंकि इतने फंक्शंस हो गए, इतना स्टाफ बनाना पड़ा, इतना स्टाफ बैठाना पड़ा, दैट इज एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी बनानी पड़ी। तो उसको रेगुलेट करने के लिए उनको इतने फंक्शंस दिए गए, उसको रेगुलेट करने के लिए हमें एक लॉ की जरूरत थी, और उसी चीज के लिए हमारे पास क्या आया, एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ आया। तो दिस वाज योर हिस्ट्री कि कैसे इवॉल्व हुआ और इसकी जरूरत क्या पड़ी। राइट, नाउ इफ यू सी there is next thing that you have, it is regarding the definition part. अब इस एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ को डिफाइन करने की कोशिश की। एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ वाज डिफाइंड बाय मेनी पर्सन्स। एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ का हमें जरूरत पता चली। अब इसको डिफाइन करने के भी बहुत सारे अलग अलग तरीके किए गए, ठीक है। अब सबसे पहले, अब इफ यू सी, यू हैव द डेफिनेशन ऑफ केसी डेविस ने एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ को डिफाइन करने की कोशिश की कि एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ में क्या होता है। एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ इंक्लूड्स व्हाट थिंग्स, कि हमें ये समझ में आया है कि एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडीज को रेगुलेट करने के लिए आया है, पर एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ में होता क्या है, व्हाट इट इंक्लूड्स, तो इसी चीज के लिए इसके डिफाइन किया जा रहा है। एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ केसी डेविस 3 पॉइंट करके सबसे पहला कहा, इट इज कंसर्निंग और इट इज डीलिंग विद फर्स्ट वन इज व्हाट, इट इज डीलिंग विद द पावर्स एंड प्रोसीजर्स, पावर एंड प्रोसीजर ऑफ व्हाट, एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी, एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी। सिंपल कि आपके एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ में, एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ जो होता है वो पावर्स एंड प्रोसीजर के साथ डील करता है। किसकी पावर्स एंड प्रोसीजर, एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी की पावर्स एंड प्रोसीजर, राइट। सेकेंडली ये कहता है कि इसमें जुडिशियल कंट्रोल भी आता है, इट ऑल्सो इंक्लूड्स जुडिशियल कंट्रोल on administrative action। आपके एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ में जो है वो क्या आता है, जुडिशियल कंट्रोल भी आता है, ठीक है। सो इट इज डीलिंग विद पावर्स एंड प्रोसीजर्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटीज। सेकंड सेज that it also includes a judicial control on administrative action। अगर कोई एडमिनिस्ट्रेटिव एक्शन लेती है, कोई एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी कोई एक्शन लेती है, तो उसको जुडिशियल रिव्यू के लिए भेजा जा सकता है। दिस इज व्हाट इज सेड बाय केसी डेविस। अब केसी डेविस ने ये बोला कि जो ये एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी है, जो ये एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी है, डबल ए, राइट, ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी है ये 2 पावर्स इसके, ठीक है, जिससे ये क्या कर सकती है, किसी के राइट्स को अफेक्ट कर सकती है। इसने कहा इसके पास 2 पावर है, दैट इज रूल मेकिंग पावर, राइट, रूल मेकिंग पावर, एंड नेक्स्ट वन इज व्हाट, इसके पास नेक्स्ट पावर कौन सी है, जुडिशियल पावर, जुडिशियल फंक्शन परफॉर्म करने की पावर, राइट। तो केसी डेविस कहता है इसके पास ये 2 पावर है, तो ये क्या कर सकती है, इट कैन अफेक्ट द rights of individuals, affect the rights of individuals। अब अगर affect करेगी individuals के rights, so they have a remedy available, they have what, they have a remedy available against them under administrative law, ठीक है। मतलब एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ रेमेडी के साथ भी डील करता है। किसकी रेमेडी, उन इंडिविजुअल्स की जिनके राइट्स अफेक्ट हुए हैं, बट किस चीज से अफेक्ट हुए हैं, सिर्फ इन 2 चीजों से अफेक्ट हुए, दैट इज रूल मेकिंग पावर या रूल मेकिंग फंक्शन से, या फिर जुडिशियल फंक्शन से। अगर किसी इंडिविजुअल के राइट अफेक्ट होते हैं तो उनके पास क्या है, रेमेडी अवेलेबल है।
ये बोला किसने? केसी डेविस ने। पर इसको क्रिटिसाइज किया गया। क्रिटिसाइज क्यों किया गया? उन्होंने कहा कि आपने ये कहा कि इनके अगेंस्ट, कि आपने ये कहा इनके अगेंस्ट। इफ यू सी इट सिंपली सेज, वेट जस्ट वेट, ठीक है, इट सिंपली सेज व्हाट इट इंक्लूड्स। आपने कहा अगर इंडिविजुअल के राइट्स अफेक्ट हो रहे हैं, अगर इंडिविजुअल के राइट्स अफेक्ट हो रहे हैं इन दो की वजह से, तो एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ है, एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ डील करेगा उनके साथ। बट अगर फॉर एग्जांपल इसका तो एक और फंक्शन है, कौन सा? इम्प्लीमेंट करने का। इम्प्लीमेंट भी तो करता है ये, इसका तो मेन फंक्शन यही है, राइट? अगर इम्प्लीमेंट करने में what it is doing, it is affecting the rights of individual, so will that not be governed by administrative law? क्या administrative law से govern नहीं करेगा? क्या administrative law उसके साथ डील नहीं करेगा? So this was criticism, right? Now moving forward, if you see there is next, that is आपको जो मिलता है it is regarding Ivor Jennings. Ivor Jennings, इसने भी डिफाइन किया, इसने बहुत सिंपल, इसने नॉर्मली बोल दिया लॉ रिलेटिंग टू एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी, लॉ रिलेटिंग टू एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी, राइट? मतलब क्या? एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ इज द लॉ रिलेटिंग टू एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी, यानी कि जो भी एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी के साथ लॉ डील करेगा वो क्या है? एडमिनिस्ट्रेटिव। मतलब उसके ऑर्गेनाइजेशन के साथ, उसकी पावर्स के साथ, उसकी ड्यूटीज के साथ जो भी लॉ डील करेगा दैट विल बी टेकन एज व्हाट? दैट विल बी टेकन एज एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ, राइट? अब इसको क्रिटिसाइज किया गया क्योंकि इसने एक तो वाइड डेफिनेशन दे दी, इतनी वाइड दे दी कि ये डिफ्रेंशिएट ही नहीं कर पाया, नो डिफ्रेंशिएट able to differentiate between constitutional law and administrative law, ठीक है? क्लियर? अब क्या हुआ, इसने ये तो कह दिया लॉ रिलेटिंग टू एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी। अब अगर आप बात करो कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ, in constitutional law also you have what? You have administrative authority. आप देखते हो कॉन्स्टिट्यूशन में आपको तीन ऑर्गन्स प्रोवाइडेड है, लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशरी। तो यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ भी एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी से डील कर रहा है, तो क्या कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ भी एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ? यही क्वेश्चन उठा कि ये डिफरेंशिएट ही नहीं कर पाया किसके बीच में? कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ और एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ के बीच में, राइट? डिफरेंस करना, क्योंकि दोनों अलग अलग है। एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ इज अ ब्रांच ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ और इट्स स्पीसीज ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ, but you cannot say that constitutional law is administrative law just because it is dealing with administrative authority. All right, so here if you see the differences between constitutional and administrative law, there you find this constitution is dealing with structure, powers and functions of administrative authorities, right? But administrative law is dealing with their exercise. कॉन्स्टिट्यूशन कह रहा है कि ये स्ट्रक्चर है, ये पावर्स है, ये फंक्शंस है। एडमिनिस्ट्रेटिव उन फंक्शंस को डिटेल में बता रहा है कि आपको ये फंक्शंस है तो कितने एक्सटेंट तक है, कैसे आपको ये एक्सरसाइज करनी। दिस इज ऑल प्रोवाइडेड टू यू इन व्हाट? एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ। इसीलिए बिकॉज एक आपको क्या दे रहा है? स्ट्रक्चर, पावर, फंक्शन दे रहा है, दूसरा उसकी एक्सरसाइज बता रहा है कि आप इसको एक्सरसाइज कैसे करोगे। तो इसीलिए आप देखते हो हॉलैंड ने
हॉलैंड ने जब इनको डिफरेंशिएट किया और हॉलैंड ने कहा कि कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ इज डीलिंग विद और इज प्रोवाइडिंग द डिफरेंट ऑर्गन्स ऑफ गवर्नमेंट when they are at rest, means they are just providing structural power, right? And administrative law deals with these organs when they are in motion. ठीक है, constitutional law deals with the organs of government when they are at rest, and administrative law deals with these organs or with the administrative organ when they are इन मोशन. मोशन का क्या मतलब है, जब एक्सरसाइज कर रहे हैं उन फंक्शंस, राइट? यहाँ पे क्या है, सिर्फ उनको स्ट्रक्चर पावर फंक्शंस बता दिया, दीज आर योर, सो दिस इज इन रेस्ट. ये आपका इंपॉर्टेंट है, राइट? बट इफ यू सी हियर एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ इज डीलिंग विद एक्सरसाइज. सेकंड इसका ये क्रिटिसिज्म था कि ये जो है इसमें रेमेडीज की बात नहीं, कि रेमेडीज भी तो कवर होती है इसमें. Administrative law also covers the remedies that will be given to the individual who suffered any harm because of any administrative action, right? So simple. ये दो क्रिटिसिज्म इसको किए गए, इससे क्रिटिसिज्म हुए. अगर आप बात करते हो डिफरेंस की, मैंने आपको डिफरेंस क्लियर किया दोनों के बीच में. कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ इज डीलिंग विद 3 ऑर्गन्स, बट एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ डील्स विद ओनली 1. Second, if you see, constitutional law is the dealing with when the government is at rest, when the organ of the government is at rest. That is when the power function, it is just describing you the structure, right? But administrative law is dealing with what? It is dealing with when they are functioning, when they are exercising their function, right? That is one administrative law. But now, if you see this constitutional law and administrative law, they overlap with each other. There are many things that are in common. If you see administrative law, it is a thesis of constitutional law. So this overlap is called as watershed. तो आप क्या कहते हो? Watershed कहते हो. This is constitutional law and this is administrative law, right? अब overlap कैसे करना है? If you see article 32, if you see article 226, they are providing you the remedy that you can exercise against administrative bodies also, against the state. Administrative law भी तो क्या कह रहा है? Administrative law also deals with these remedies, right? So simple, administrative law and these are overlapping. If you see, there is this article 323A and B, which is dealing with what? With administrative tribunal. कहाँ का काम है administrative tribunal? Administrative law का काम है, right? If you see, there is this election commission, there is this finance commission that is provided to you in constitution, but that these all are parts of administrative law. So they are overlapping with each other. Right. Now, coming to the next definition, you see, it was coming to the next definition. It is what? That is of Dicey, A.B. Dicey. Dicey ने भी कुछ बोला और Dicey ने बोला that it is a law relating to the legal status and liabilities of administrative public official of state. इसने क्या बोला? इसने बोला एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ क्या है? एक लॉ है जो किसके साथ डील कर रहा है? सिर्फ स्टेट ऑफिशियल्स की लायबिलिटीज और स्टेट. इसीलिए इसको क्रिटिसाइज किया गया. क्या मतलब आपका स्टेट ऑफिशियल से? क्या और एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी को नहीं डील करता है एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ? पब्लिक स्टेट ऑफिशियल्स का मतलब जो स्टेट ऑफिसर्स है. इफ यू टॉक अबाउट पब्लिक कॉर्पोरेशंस भी तो क्या है? दीज ऑल are also what? These are administrative authority. तो गवर्न नहीं करेगा administrative. Will it only be dealing with the state official, right? That's why Dicey was criticized. And next one, if you see, there was another definition. It is Phillips, Wade, and Phillips. ठीक है, इसने क्या कहा?
इसने कहा it is a public law, right? It is a public law, it is a branch of public law. It is dealing with what? It is dealing with its composition, with its structure, with its powers, liabilities, responsibilities of the administrative bodies in different organs of government who are performing administrative function. ठीक है, उनके powers, functions, liabilities के साथ deal करता है. That is told by the Wade and Phillips. Next one, if you see there is this Jen and Jen. इसने भी define किया Jen and Jen ने. इसने there were many points that he said. First one इसने कहा structure power के साथ deal करता है. Of whom? Of the administrative authority. Second इसने बोला कि it is dealing with the limits on those powers. इसमें limits भी बताते हैं, limits of power. Administrative law deals with the limits of powers. Powers पे क्या क्या limits, right? Third one ये कहता है कि it is also deal with the methods and procedures that are to be followed while exercising the power, right? Exercise करते हुए क्या method क्या procedure follow करते हैं, ये भी administrative law deal करता है, right? And next one it says it also includes the legal remedies that are available with the individual. तो इसमें तो सारी चीजें इंक्लूड कर दी कि ये क्या है, स्ट्रक्चर एंड पावर ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी का इसमें होता है, इंक्लूड करता है. इट डील्स विद द लिमिट्स ऑफ द पावर्स ऑन दीज powers of these administrative authorities. Thirdly, if you see, it is providing you the methods and procedures that should be followed by these administrative authority while exercising their functions, right? And last one is what? It is also providing the legal remedy. So this was, if you see, these were the definitions that were main definitions that tried to define the administrative law. So administrative law आपको समझ में आया कि कैसे आया और उसकी definition समझ में आया. Now आपका question होगा कि administrative law जो है वो है कहाँ, right? उसका nature कैसा है? तो आप nature अगर देखते हो administrative law, right? What is the nature of administrative law? First of all, it is a public law. What do you mean by public law? Public law means the law which governs the relation or between individual and state. State और individual का जो relation govern करता है, जो law govern करता है, that is public law. जो individual और individual के बीच का relation करता है govern, that is a private law. For example, contract act, property act, वो आपके individual to individual relation कर रहा है. But अगर जहाँ पे individual और state के बीच में relation govern किया जा रहा है किसी law के द्वारा, that will be what? That will be public law. For example, your constitutional, your criminal law, these all are what? These are public law. आपका administrative law भी क्या है? ये भी public law है. Second, if you see, it is uncodified. ये क्या है? Uncodified. मतलब जैसे आपको contract act मिलता है ना, statute मिलता है, proper मिलता है आपको, ऐसे आपको administrative law का कोई एक्ट नहीं मिलता. Administrative law तो हम principles पढ़ेंगे. These are administrative laws. राइट उसके लिए आपको कोई पर्टिकुलर एक प्रॉपर एक्ट नहीं है, राइट? सो दिस इज द नेचर ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव, राइट? ओके, so this was all about the nature, definition and scope of administrative law. I hope it is clear to you all, and so thank you very much.